जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकात। तो मैं ज़ुहैब अहमद ख़ान अभी पिंडी से लाहौर के रास्ते में, और जो पहाड़ आते हैं माशाल्लाह बड़े खूबसूरत हैं जी। यहाँ पे हाइकिंग कर रहे हैं बच्चों के साथ, फैमिली के साथ, और वो ऊपर से हम आ रहे हैं इतना फासला तय करके, और गाड़ी हमने खड़ी की हुई थी वो नीचे रोड पे, वो सामने मेरी गाड़ी खड़ी है देखें, और बड़ा मज़े का व्यू है जी माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत मज़ा आया। अब मज़ा आया बच्चों? आपका आया? शाबाश, चलें जी।